डीपेस्ट पेनिट्रेशन अगर किसी ऑयल की है तो वो है कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल आपके जो चेहरा खुद बनाता है सीबम ऑयल, ये उसको रिजेंबल करता है। इसीलिए हमारी स्किन इस ऑयल के लिए इतनी कंफर्टेबल है कि जैसे ही आप इसको अपनी स्किन के कांटेक्ट में लाएंगे आपकी स्किन अपने आप सेटल डाउन हो जाएगी। सबसे पहला यूजेज जो मैं आपको बता रही हूँ वो है एज मॉइस्चराइजर। अब मैंने आपसे कहा कि ये बहुत थिक है, इसकी स्मेल मैंने नहीं कहा पर मैं आपको बता दूँ इसकी स्मेल काफ़ी प्लेजेंट नहीं है। तो अगर आप इसको एज मॉइस्चराइजर यूज़ करना चाहते हैं तो इस ऑयल को आप एक वार्म वाटर के कंटेनर में रख देंगे फॉर सम टाइम। ये हल्का सा लूज हो जाएगा, वर्केबल हो जाएगा। फ्यू ड्रॉप्स 2 to 3 ड्रॉप्स सफिशिएंट अपने हाथ में आप लेंगे और वार्म करेंगे, चार्ज करेंगे इस ऑयल को, जस्ट पुट इट ऑन योर फेस। बिलीव मी, आपकी स्किन इंस्टेंटली इतना ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाएगी, रिलैक्स्ड हो जाएगी एंड यू विल बी वेरी कॉन्फिडेंट कि हाँ ये आपकी स्किन के लिए काम कर रहा है। अगर आप ऑयली स्किन के हैं, देखिए अगर आपकी ड्राई फ्लेकी ऐसी स्किन है जो बहुत ज़्यादा ड्राई होती है तब तो आप डायरेक्टली लगा सकते हैं, या फिर अगर आपकी ऑयली स्किन है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये नॉन केमेटोजेनिक होता है, आपकी स्किन को कोई परेशानी नहीं करता। आप इसमें थोड़ा सा एलोवेरा जेल मिला सकते हैं, प्ले विद द रेशियो, एब्सोल्युटली फाइन। मिलाइए एंड देन पुट इट ऑल ओवर योर फेस। थोड़ी देर में पूरा एब्जॉर्ब हो जाएगा। आप हैरान हो जाओगे तेल लगाया, तेल गया कहाँ? इट्स कंप्लीटली गॉन इनसाइड द स्किन एंड द स्किन इज एब्सोल्युटली हेल्दी एंड हैप्पी फॉर द एंटायर डे। पूरे दिन के लिए आपको कोई मॉइस्चराइजेशन नहीं करना। मैं खुद यूज करके अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ। तो सबसे पहला इस्तेमाल हो गया इसका एज मॉइस्चराइजर। ये स्किन सॉफ्टनर है, पढ़िए इसके बारे में, यू विल बी सरप्राइज्ड। फॉर डार्क स्पॉट्स, देखिए पिंपल्स होने के बाद स्किन इतनी ज़्यादा परेशान हो जाती है क्योंकि पिंपल तो ठीक हो जाता है लेकिन वहाँ पर एक माइलस्टोन छोड़ जाता है कि मैं यहाँ पर आया था। सो डार्क स्पॉट को हटाने के लिए सबसे आसान तरीका है, आपको चाहिए कैस्टर ऑयल अप्रॉक्सीमेटली 1 से 2 चम्मच, और इसमें आपको लेना है एलोवेरा जेल अप्रॉक्सीमेटली हाफ अ कप। प्ले विद द रेशियो, नो वरीज। और इसको आपको विस्क करना है जब तक कि एक बहुत ही स्मूथ सा क्रीमी टेक्सचर ना आ जाए। ये जो आपने अपने लिए बनाया है, आई मीन यू कैन यूज इट डायरेक्टली एज मॉइस्चराइजर, अभी मैंने आपसे बात करी है, बट फॉर स्पॉट करेक्शन विद इन अ वेरी शॉर्ट स्पैन आपको दिख जाएगा कि भैया हम इतने भयंकर रेटिनॉल एक्सपेक्ट कर रहे थे, हम सोच रहे थे कि पता नहीं कौन सी ट्रीटमेंट करनी पड़ेगी, ये खुद कर देगा। यू जस्ट हैव टू टेक इट, पुट इट ऑन योर डार्क स्पॉट वेर एवर इट इज और ठीक कर दीजिए। मैंने रिपीटेडली अलॉन्ग साइड द कोकोनट ऑयल मैंने इसको इस्तेमाल किया एंड यू कैन सी द मैजिक। ये इतना डार्क स्पॉट था दैट आई थॉट कि अब मुझे इसके साथ फॉरएवर रहना पड़ेगा, बट इट्स सॉर्टेड। तो ये आप यूज़ कर सकते हैं स्पॉट करेक्शन के लिए भी। अगर आपको लगता है कि मुझे पिगमेंटेशन हो रही है या सम सॉर्ट ऑफ डिस्कलरेशन, सनस्पॉट्स हैं चेहरे पर, यूज दिस जेनरसली ऑल ओवर योर फेस, स्किन, एंड यू विल बी सरप्राइज्ड कि स्किन कितनी रेडिएंट हो चुकी है एंड व्हाट मैजिक इट हैज डन फॉर योर डार्क स्पॉट्स। अगर आपको लगता है कि ये आपको थोड़ा सा भी परेशानी लग रही है कि नहीं मुझे कंफर्टेबल नहीं है इसको यूज करने में, विच इज़ वेरी रेयर, तो आप रोक सकते हैं, चेक विद योर डर्मेटोलॉजिस्ट, यूज वॉट एवर इज कंफर्टेबल फॉर यू। लेकिन ये जो स्पॉट करेक्शन है अगर ये आपको सूट कर जाती है, आई प्रॉमिस यू कितनी सारी चीज़ें आप एकदम हटा देंगे दवाइयाँ कि भाई हम यही यूज़ करेंगे, इतना कॉन्फिडेंस आपको आ जाएगा। फॉर योर रिंकल्स, फाइन लाइन्स, स्माइल लाइन्स, 11 लाइन्स, इसको तो मैं इतने कॉन्फिडेंस से आपको बता सकती हूँ ना, बिकॉज आई गिव इट टू माई मदर एंड शी इज़ सो हैप्पी। शी सेइंग, देखिए जो चेंज है हमारी स्किन में वो हम खुद फील कर सकते हैं क्योंकि हम अपने आप को शीशे में बहुत अच्छे से निहारते हैं कि अच्छा ये हो गया था, ये हो गया था, अब ये ठीक हो गया नहीं। शी इज़ वेरी हैप्पी। व्हाट आई इंसिस्टेड कि वो कैस्टर ऑयल को रोज हिप ऑयल के साथ लगाएं, मिलाकर एक ब्लेंड बनाकर मैंने उन्हें दे दिया था इन अ ड्रॉपर बॉटल। शी यूजेज इट एवरी सिंगल नाइट। रात को मुंह धोया और उसके बाद इस ऑयल को प्रॉपरली, थोड़ा सा सोने से पहले आप बेड पर ही अच्छे से मसाज कर लीजिए प्रॉपरली। एंड आपको ना, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि वो जो फाइन लाइन जो बहुत ज़्यादा थी वो एकदम गायब हो जाएगी, लेकिन यू विल फील कि नहीं स्किन ना बेटर ऑफ हो रही है, बिकॉज ऑफ दैट वो फाइन लाइन इतनी ज़्यादा एविडेंट नहीं हो रही है। एंड दैट वेज शी इज़ वेरी हैप्पी एंड आई एम सुपर हैप्पी कि येस इट वर्क्स। आप भी ट्राई करो, आपको दिखेगा विजिबली। लोग, मैंने देखी हैं कुछ वीडियोस जहाँ पर बोलते हैं कि ये ऐसे फाइन लाइन है, कैस्टर ऑयल लगाया और फाइन लाइन गायब हो गई। प्लीज डोंट बिलीव ऑल दैट। इसको ट्राई करो, जिसको भी फाइन लाइन है ना, आप अपने वे में हमें समझाएंगे कि अच्छा प्रेरणा आप ये कहना चाह रहे थे कि हमारी जो फाइन लाइन जो एकदम से दिखने लग जाती है ना कि भाई ये यहाँ पर है इतनी सारी, अचानक से वो थोड़ा सेटल हो जाती है एंड यू फील comfortable about yourself and that's what we are buying time, right? We are doing that. हम थोड़ा सा डिले कर रहे हैं, we are not fighting age. हम थोड़ा सा समय के साथ इसको थोड़ा बेटर ऑफ, अपनी एज का बेस्ट वर्जन बन रहे हैं, याद रखिएगा।
इसी प्रकार की और भी इन्फॉर्मेटिव और एंटरटेनिंग वीडियोस को देखने के लिए प्रीति प्रेरणा शॉर्ट्स को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियोस पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा।